guys, what everybody is Akash back a great and new वीडियो। सो गाइस आप लोग आ चुके हैं एक बैड न्यू वीडियो के साथ। सो बहुत दिनों के बाद हम लोग आए हैं ये वीडियो में, क्योंकि भाई बहुत दिनों से अपना बारिश आ रहा था, ये मतलब रेगुलरली बारिश पड़ रहा था, इसलिए हम लोग अपना ब्लॉगिंग नहीं कर पाया। आज हम लोग आ चुके हैं ब्लॉगिंग। पहले हम लोग जिनको अपना पेट्रोल तो भाई थोड़ा सा राइडिंग करेंगे, चलते हैं पहले पेट्रोल पंप के पास जाते हैं, क्योंकि भाई बहुत ही ज़्यादा पेट्रोल कम है। चलते हैं गाइस, आप लोग आगे लीजिए, चलते हैं भाई। Sky, ooh, right beside me, in the phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky, ooh, right beside me, in the phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky, ooh, right beside me, in the phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky, ooh, right beside me, in the phantom off that Molly, yeah, yeah. Shorty a dancer with her OnlyFans, got her bands up. She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that. Ooh, put it on camera. She a freak, nothing I can't handle. When I'm pulling up in that phantom, I got a pussy wetter than Niagara. Bitch, I'm a dog, I'm with the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them all, falling my teeth. None of them fucking with me in these streets. Ooh, Sky Bree hit me in my DMs. I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me, in the phantom off that Molly. Yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me, in the phantom off that Molly. Yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me, in the phantom off that Molly. Yeah, yeah. এটা বসে আছে तो गाइस हम लोग पेट्रोल लेके निकल चुके हैं, हम लोग जाते हैं भाई। हम लोग पेट्रोल लेके निकल चुके हैं भाई, चलते हैं गाइस। ऑन है तो आज तो फुल एंजॉय करेंगे, क्योंकि भाई बहुत दिनों के बाद बाइक हाथ में आया है। इतना ज़्यादा बारिश के वजह से इतना ज़्यादा घर में बैठे रहना पड़ रहा था, बहुत ही काम नहीं करना पड़ रहा था। चलते भाई रेस करते उसके साथ, सब्जी के साथ। Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with authority, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the bitch deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service. Never gotta block these hoes, she worth it. I'm out in Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree, ooh, right beside me, phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bree, ooh, right beside me, phantom off that Molly. आज फुल आगा लेंगे, चलते हैं भाई। इसलिए
रिएक्शन देखो रिएक्शन भाई डूड। ইয়ারা এখন এখানে আছে আসে কই ওরা भाई साहब। यहाँ पर अपना पुलिस का चेकिंग चल रहा है। यहाँ पर देख सकते हो भाई पुलिस का यहाँ पर चेकिंग चल रहा था। हम लोग आने दो उसके बाद हम लोग निकल गए। इतना दाढ़ी है Bitch, I'm a dog, I'm with the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them all, fuck my teeth. Fuck with me in these streets, ooh. Sky Bree hit me in my DM. I've been trying to meet up and see ya. I can fly you up to Abu Dhabi with a bad bitch. चलते हैं हम लोग तो निकल गए भाई। चलते हैं भाई। स्टार्ट का दिक्कत आ रहा है, बहुत दिनों से गाड़ी स्टार्ट नहीं हुआ था इसलिए भाई पानी में बाहर भी नहीं निकल पा रहा था, इसीलिए देखते हैं भाई चलते हैं। चलाने के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रहा है। 80 के ऊपर ही जब मैं जा रहा हूँ तभी मतलब 80 में जब भी चला रहा हूँ इतने स्पीड में भी मतलब इतना ज़्यादा लग रहा है धुला और वो मतलब पत्थर के जैसे हमने तेज से अपना पत्थर आ रहा है, बहुत ज़्यादा मतलब दिक्कत हो रहा है। अभी इस हेलमेट को अपना मतलब सिस्टम मुझे चेंज करना पड़ेगा। আসে মুখে ঢুকে যাচ্ছে এইটা আপনার হিনের লিখে বটে, এটা রাত্রের লো, এটা কার সাথে এটা আপনার ব্ল্যাকটা, এটা সাদাটা আছে আমি ফিটিং করতে হবে। আমি রাত্রেবেলা আমি আপনার গাড়ি लेके যাই কি ঘুরতে বেড়াই কি সেটা हालत खराब हो जा रहा है अभी, क्योंकि भाई दिन का हेलमेट लेके हम लोग निकल चुके हैं और रात में राइड कर रहे हैं। कैसा हालत हो चुका है तो आप लोग मतलब समझ के तो आप लोग अपना समझ जा रहे हैं। देखते हैं भाई। भाई साहब गुड गर्ल रिएक्शन। पहले मार्केट से निकलते उसके बाद थोड़ा सा अपना बाइक को छुटाएंगे, जो होगा देखा जाएगा। मुंह में आके घिसेंगे तो घुस जाना, कोई बात नहीं, दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा दिक्कत कर लेंगे हम लोग, क्योंकि भाई बहुत दिनों के बाद बाइक हाथ में आया है तो भाई थोड़ा सा छुटाएंगे, नहीं तो थोड़ा ऐसे ही चलेगा थोड़ी ना भाई। इतने दिनों के बाद हम लोगों के पास बाइक आया है, क्योंकि भाई बारिश के लिए हम लोग अपना घर में घुसे हुए थे। घर में घुसने के लिए मतलब इतना बेकार से फील हो चुका था ना, मतलब 2 से 3 दिन रेगुलरली हम लोग को मतलब बारिश हो रहा था, हालत भी ख़राब हो चुका। उन लोगों को देखो भाई कार को शाबाश बेटा बहुत बढ़िया मिडिल में रख के हमने खड़ा कर चुका है। चलते हैं भाई हम लोग थोड़ा ना इसको हम लोग मुँह लागेंगे भाई, हम लोग चलते हैं। पहले थोड़ा सा रेस करेंगे भाई मतलब बोल सकते मतलब वहाँ पर खेते के अंदर मतलब जंग सीढ़ जाएगी, मतलब खेते बढ़ रहा था बाप को हमने हरा देगा भाई। R15 है भाई, थोड़ा सा आगे बाइक नहीं है, और एसपी जैसा अगर बाइक हरा दे तो भाई R15 नाम ही थोड़ा सा ऐसे नहीं हुआ भाई। बाप और बेटे में फर्क होना चाहिए भाई।
चलते हैं भाई। एसपी बोल रहा था मतलब R15 को हम मतलब हरा देंगे। और देखो भाई और भी आना। बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। भाई बार बेटे के अंदर देख। बाप और बेटे मतलब बाप से पंगा ले रहा है बेटे। बाप से पंगा और भी ज्यादा महंगा पड़ेगा भाई। बाप से पंगा मत लेगा। साथ बता ये को तो छवि तुल साइड করে পাচ্ছ ছাড়ে কিছু হবে না করবে না। ये चेकिंग चल रहा है लाइट देবে কি মিনি লাইটে ভোর লাগে কিছু হবে না। এই জায়গাটা থেকে ছবিটা গাড়িটা এই দিকটাই করলে ওরা পুলিশ লে আছে কিছু হবে না भाई। हिम्मत ना भाई ज़्यादा हिम्मत अच्छी बात नहीं है भाई। ज़्यादा हिम्मत अच्छी बात नहीं है। अभी हमने पकड़ लिया तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी भाई साहब। पुलिस का चेकिंग चल रहा है ज़्यादा मतलब यहाँ पर ही हम लोग फोटो खींच लेते हैं भाई। कोई बात नहीं भाई। हम लोग सोचे थोड़ा सा शूट मूट करेंगे भाई। ये जगह भालो ছিল একটু আধটু ছবি মুভি তুলবো। গাড়িটা মানে রাত্রেবেলা ঘুরতে এলাম তো একটু মানে ইয়ে আছে তো এদিকে ছবি তুলবো। এবার রাত পুলিশ লেগে যদি না থাকতো না এইখানটায় করতো হিডিলটা দরকারের পরে আমরা ছবিটা তুলতো। এইখানটাকে আমি হিডিলটা দরকার হচ্ছে তারপর ছবিটা তুলছি মিডিলটায়। আবার যে পুলিশ লে এসে পর যদি আপনার গাড়িটা আটকে দিলে भाई साहब यहाँ पर हम लोग अपना बोल रहे हैं हम लोग यहाँ पर खड़ा करके अपना बाइक का 2-4 पिक्चर क्लिक करेंगे क्योंकि भाई आज बहुत दिनों के बाद राइड में आए हैं। और सबसे बड़ी बात आ चुके हैं भाई एसपी बाप से बेटे पंगा ले रहा है भाई। देखो भाई रात में बाप से बेटे के साथ पंगा हो चुका है और बेटे हार मानने का मूड में ही नहीं है। बोल रहे हैं मैं हार नहीं मानूंगा मतलब हार जा रहा है फिर भी बोल रहा है हार नहीं मानूंगा। क्या बताओ भाई। कोई बात नहीं देखते उसका भी सपना पूरा कर देते हैं हारा के भाई। क्योंकि भाई चलते हैं भाई हम लोग यहाँ से निकलते हैं। पहले बाप से बेटे के खुलते पारबे नहीं थे আগে দেখো চল এইভাবে লয় ঘুরিয়ে করবো ঘুরিয়ে করবি এইভাবে। भाई रिएक्शन देखो भाई रिएक्शन लड़की का रिएक्शन रिएक्शन देखो भाई रिएक्शन लड़की का रिएक्शन पसंद आ चुका है। मुझे लग रहा है बाइक को इसको बाइक उन लोगों को अपना पसंद आ चुका है। এটা দেখা দেবে साइलेंसर चेंज करने के लिए हम लोग इंतजार कर रहे हैं भाई। उसके बाद इसका साइलेंसर का एग्जॉस्ट का साउंड सुनना बहुत ही तगड़ा साउंड आएगा तब। तो भाई थोड़ा सा डालते हैं आप देखते हो भाई बहुत मजा आएगा मजा सब आँख में घुस गया है।
इसीलिए बोलते हैं भाई हेलमेट का कांच ऐसा। भाई कौन सी बाइक है आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना ये बाइक को भाई साहब। लड़की को लेके यहाँ पर फालतू में अपना अड्डा मार रहा। एक साइडे राख তারপর দেখছি एक साइडे राख गाड़ी तो गाइस आज का ब्लॉग यहाँ पर ही ख़त्म करते हैं और मुझे सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है सब्सक्राइब करो। और क्या कर रहे हो अभी तक पुलिस बैड बॉय आर्मी के साथ हम ना ज्वाइन नहीं हुए तो भाई। सो आज का नाइट का राइड बहुत ही अच्छा हुआ और थोड़ा सा दिक्कत कर रहा था हेलमेट का जो शीशा था, कोई बात नहीं भाई, बहुत दिनों के बाद आज राइड में निकले, बहुत ही अच्छा लगा। और सपोर्ट करो भाई, 50 के अपना कंप्लीट कर दो जल्दी से जल्दी भाई। एग्जॉस्ट को जल्दी से चेंज करेंगे भाई, आप लोगों को न्यू अपना अपडेट देंगे। सो चलते हैं भाई, आज का वीडियो यहाँ पर ख़त्म करते हैं।